असलाम अलेकुम नाजरीन आज मैं आपको बताऊंगी के पूरी किस्तरा से बनाते उसके लिए इंडिरेटिनेंट्स नोट कर लीजे 2 कप अल परपस फ्लोर 1 कप होल बीट फ्लोर 2 टेबल स्पून कुकिंग वाइल 1 टी स्पून सॉल्ट 2.5 कप लूप वाटर सबसे पहले हम इन सब चीजों को मिक्स कर लेंगे मैदे में हम यह आटा मिक्स कर लेंगे सॉल्ट अच्छी तरह मिक्स करने के बाद हम यह कुकिंग ऑईल डालकर इसको भी मिक्स कर लूँगी अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद अब मैं इसके अंदर थोड़ थोड़ा पानी डालूँगी और इसको डो बना लूँगी डो की शकल में लाने के बाद अब मैं हाथ पर यह आईल लगा लूँगी और इसकी मदस से इसको गुंदूँगी ता वक्तिया के यह समूथ ना हो जाए देखिए अब मैंने यह समूथ गुंद लिया अब इसके ओपर गीला कपड़ा रखकर मैं इसे 20 मिनट तक रेस्ट दूँगी आफ्टर 20 मिनट अब मैं इसको थोड़ा सा और गुंद लूँगी और अब मैं इसके पेड़े बनाऊंगी पहले इसको मैं दो पॉर्शन में डिवाइट कर लूँगी सबसे पहले हम इसको इस तरह से रोल करते हुए एक लोग बना लेंगे एक लोग बनानी के बाद मैंने उसके भी दो हिसे कर ली है अब एक हिस्सा जो है मैं ढखके रख दूँगी और दूसरे हिस्से को मैं इक्वाइट करके काट लूँगी अब इन पॉर्शन के मैं इस तरह से समूथ प्यड़े बना लूँगी अब देखिए ये एक मैंने पेपर लिया है प्लास्टिक का उसको हम इसके उपर रखे और प्यड़ा रखेंगे और इसको ऐसे हलके हातों से दबा लेंगे इसके बाद इसके उपर दूसरा पेपर रख देंगे और बेलन से अब हम इसको बेलेंगे शेप इसकी कोई भी बने उससे आप प्रिशान नहीं होएगा बस यह आपने ख्याल रखना है कि यह एक जैसी हो उसके बाद हम इधर से इसको ठालेंगे और दूसरे पेपर पर सेफ कर लेंगे फिर इसके उपर एक और पेपर रख देंगे इसी तरह हम सारी पूरियां तयार करके रख लेंगे आईल को मैंने गरंग कर लिया है अब आज तसे इसमें मैं पूरी को ड्रॉप कर दूँगी और जैसे यह उपर आईगी इसको पलच लेंगे हम और फिर इसको हर्के हर्के से प्रस करोंगे और साथ ही हम फोरण इसे निकाल लेंगे देखिए नाजरीन आप उंदा किसम की पूरियां तयार होगी है आप इसको इसको इसी तरह गरं गरं सेमोलीना हल्वा मसाला चिकपीज और स्पाइसी पूटैटो भाजी के साथ पेश करेंगी तो यह बहुत मज़ेदार लगेंगी मसाला चिकपीज, सेमोलीना हल्वा और स्पाइसी पूटैटो भाजी की तर्कीव आप मेरी दूसरी वीडियो में से चेक कर सकते हैं तैंक यू फॉर वाचिन हँ पॉर बाजा दो पॉर पहर जिए गर लगे घक यूटैटो जड़ अट पॉर पॉर लागें यूटै़ो वीज़ से चेक पॉरी में से पॉर्स पॉर्स कर दो भाज़ा हैं झाल झाल